मेरी बाइक ने मेरे लिए जितना सहा है ना, उतने में तो लोग कब का छोड़ के चले जाते हैं। कभी बिना रीजन लॉन्ग राइड्स करना, कभी गुस्से में तेज चलाना, कभी इतनी थकान में भी उसे स्टार्ट करके निकल जाना। फिर भी उसने आज तक कभी कंप्लेन नहीं की, कभी साथ छोड़ के नहीं गई। लोग बोलते हैं मशीन है, पर सच बोलूं तो कभी कभी ये मशीन लोगों से ज्यादा लॉयल लगती है। इसने मेरा वर्स्ट मूड भी देखा है, मेरी साइलेंस भी सुनी है और मेरी बेस्ट डेज की स्पीड भी झेली है। सच बता, तुम सिर्फ राइड करते हो या ये लाइफ का पार्ट बन चुकी है?